વકફના રજૂ થયેલ બિલને લઈને મુસ્લિમ અગ્રણીઓ અને સામાજિક કાર્યકરો દ્વારા સીધી સૈયદની જાળી મસ્જિદ લાલ દરવાજા ખાતે ઉગ્ર વિરોધ કરવામાં આવ્યો હતો ખૂબ જ બોડી સંખ્યામાં લોકોની હાજરીમાં ઉગ્ર સૂત્રોચ્ચારો કરી વિરોધ કર્યો હતો સાબિર કાબલીવાળા તેમજ અન્ય મુસ્લિમ કાર્યકર્તા સમાજના લોકોને પોલીસ દ્વારા ડિટેન કરી કારંજ પોલીસ સ્ટેશન લઈ જવામાં આવ્યા હતા હવે જોવાનું એ રહ્યું કે આ વિરોધ પ્રદર્શન કેટલું કાર્યરત અને સંતુષ્ટ નીવડે છે સત્ય ન્યૂઝ અમદાવાદ ये वक्त और यू पी दोनों के ऊपर ये जो काले कानून मुसलमानों को बढ़ाए जा रहे हैं सौंपे जा रहे हैं इसके खिलाफ हमने एक साथ के लिए विरोध प्रदर्शन करने की संविधानिक तौर से इसकी रखवा करने की कोशिश की लेकिन आप देख रहे हैं तो पर मुसलमानों की आवाज़ों को दबाया जा रहा है जिस तरीके से हमको रिटेन किया गया है यहाँ पे और काफी ज्यादा जो पुलिस महकम आप आए यहाँ पे और ये जो है ये लोग को दबाने की कोशिश की जा रही है तो हम सरकार से गुजारिश करते हैं कि हमको ऐसे काले कानून नहीं चाहिए हर चीज नहीं चाहिए हम ऐसे काले कानून का विरोध करते हैं और चाहे यू सी हो चाहे चाहे यू सी सी हो चाहे कोई और कानून हो जैसे कि ये वकफ़ का कानून ये लोग लेके आए अमेंडमेंट बिल ये लोग जो पास करके लेके आए हम इस कानून का विरोध करें बहुत ही पुरजोश में इसका विरोध करते हैं नहीं ये जो स्टेटमेंट आप देखिए किरण मिट्टी का स्टेटमेंट आप देखेंगे तो वो कहते हैं कि हर एक कौन का बंदा इसमें शामिल होगा और अमित शाह कह रहे हैं कि इसमें आ, ये मुसलमानों को कोई तो और कौम का बंदा नहीं लिया जाएगा तो ये एक गुमराह पब्लिक को गुमराह करने की एक साजिश रची जा रही है हम यही कहना चाहते हैं कि जब किसी भी नॉन मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन में चाहे मंदिर का ट्रस्ट हो चाहे गुरुद्वारे का ट्रस्ट हो या कोई भी ट्रस्ट हो जहाँ पे आ, आ, उनके धर्म के अगेंस्ट जो भी लोग हैं उनको नहीं लिया जाता उनके धर्म के खिलाफ के लोगों को नहीं लिया जाता फिर अपने ही धर्म के लोगों को लिया जाता है तो धर्म एक आस्था की चीज़ है फेत की चीज़ है तो हमारा धर्म भी हमारा फेत है हमारी आस्था है हम इस मुल्क में रहते हैं ये और हमारे संविधान ने हमारे को अधिकार दिया है कि हैं में रहे और मुक में हमारे धर्म को पाले लेकिन जिस तरीके से वकफ की जमीनों को हड़पने के लिए पे आज और बीजेपी के लोगों को बताया जा रहा है तो उसका बिल्कुल निंदा करते गठन खिलाफ है आप सुप्रीम कोर्ट में जाओगे जरूरत पड़ी तो हम हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट हर जगह पे जाएंगे और इंशाल्लाह जाना ही पड़ेगा मुसलमानों के पास दूसरा कोई रास्ता रहा नहीं है आपको सड़क पे भी उतरना पड़ेगा और आपको कोर्ट के थ्रू संसद के सुप्रीम कोर्ट के थ्रू भी इस मामले को उठाना पड़ेगा જો તમે આ વિડિયો ફેસબુક પર જોઈ રહ્યા છો તો લાઈક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરોટ કોમ આઝાદી